अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जय हिंद जय महाराज। जिस तरह से आप लोगों को पता है बीकेसी कोविड-19 हेल्थ सेंटर जहां पर 1000 बेड का हॉस्पिटल है माशाल्लाह। जिस तरह से कोरोना जब से बीमारी शुरू हुई है और यहाँ पर 1000 बेड का हॉस्पिटल है, यहाँ पे जितने मुंबई शहर के लोग हैं, जितने कोरोना पॉजिटिव होते हैं, सबको यहाँ पर एडमिट किया जाता है। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि आज के दिन यहाँ पर जो ICU वेंटिलेटर जो सेंटर था 110 बेड का, आज से शुरू हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये बहुत बेहद खुशी की बात इसलिए है क्योंकि आज की तारीख में अगर अपन ICU बेड ढूंढना जाए तो कम से कम एक दिन का 1 लाख रुपया बड़े बड़े हॉस्पिटल्स ले रहे हैं। उसका हमने कंप्लेंट्स भी किए, मगर अब ऐसा है कि गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र की तरफ से ये बिल्कुल मुफ्त है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको 1 रुपया भरना नहीं है। इधर आपको खाना पीना रहना, वेंटिलेटर, वाईफाई जो भी है सबका आपको टोटल फ्री मिलेगा। ये आप भिवंडी से भी भेज सकते हैं, मीरा रोड से भी भेज सकते हैं, भायंदर से भी भेज सकते हैं, मुंबई से भी भेज सकते हैं। आप जहाँ हैं, अगर आप महाराष्ट्र के, आप इधर से भी भेज सकते हैं। और इसलिए मैं ये आप जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वायरल कीजिए, क्योंकि हर जाति के लोग तक ये हमारा मैसेज पहुँचना चाहिए कि हम सब जो कर रहे हैं ये पूरे इंसानियत के लिए काम कर रहे हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसानियत ही हमारा मजहब है, और हमारा मजहब ये सिखाता है कि जितना हो सके हमसे सब मजहब को फ़ायदा हो सके। ये सब मजहब के लिए टोटल 24 घंटा आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मैं खुद BKC में ही रहता हूँ। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, मेरा नंबर ले लीजिए 9702-578-506। फिर एक बार ले लीजिए 9702-578-506। मैं और रिजवान भाई आपके खिदमत में 24 घंटा रेडी है अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ये गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र की तरफ से है।